हेलो। हाँ जी सर, हाँ बात जी, करिए आप। बताइए। हेलो। हाँ सर, हाँ जी, आप दिन में कितना पानी पीते हैं? पानी तो फुल पी रहा हूँ मैं, 2-3 लीटर। और चाय कितना पीते हैं? चाय तो बिल्कुल भी नहीं पीता मैं। और दूध दूध तो पीता हूँ, कितना? तो एक आधा गिलास सुबह क्या? में। एक गिलास सुबह। सुबह उठ के खाली पेट पानी पीते हैं? हाँ हाँ, कितना? एक गिलास। खाने के साथ पानी पीते हैं? खाने के बाद में थोड़ा बहुत, कितना? एक आधा गिलास। खाने की कितनी देर बाद? आधा घंटा के बाद, 10-15 मिनट। 10-15 मिनट के बाद। और उसके बाद में दोबारा भी पानी पीते हैं पूरे दिन में मतलब खाने के जैसे आप खाना कितने कितने बजे खाते हैं? एक तो सुबह में खाते हैं कितने 9 बजे? बजे 9 9। बजे। फिर? दिन में 3 बजे। हम्म। फिर शाम को वापस 8-8:30। और आपको हिचकी के अलावा भी कभी कोई प्रॉब्लम हुई है? नहीं हुई सर, ये आज ही हुई प्रॉब्लम। क्या? ये फर्स्ट बार है, आज ही है। नहीं, हिचकी के अलावा भी कोई दिक्कत हुई है कभी? ये गले में छाले हो रहे थे, इस वजह से हुआ, वो तो क्या पता। क्या गले में छाले हो रहे थे? हाँ, मतलब एसिडिटी की प्रॉब्लम भी है? एसिडिटी की प्रॉब्लम भी है। और क्या क्या प्रॉब्लम है? सारा एक साथ ठीक कर लो ना, बारी बारी से ठीक करोगे क्या? हाँ, एक तो छाले है हो रहे मुंह में, हम्म। एक एसिडिटी की प्रॉब्लम है। और कॉन्स्टिपेशन? बाकी तो ठीक है। कभी सर दर्द होता है? कभी कभार हो जाता है। अब जुकाम होता है कभी कभी? जुकाम भी अभी लगा था 2-3 दिन पहले। और चश्मा लगा हुआ है? चश्मा नहीं लगा हुआ। अच्छा, ठीक है। इनको रूटीन बताया था मैं, इनसे रूटीन मतलब ये आपको व्हाट्सएप कर देंगे। उस रूटीन के अच्छा, हिसाब से खाना खाइए और पानी पीजिए। और दूध छोड़ ठीक है। दीजिए। दूध के अलावा दही वगैरह भी लेते हैं? हाँ, दही भी खाते हैं। फल भी लेते हैं? हाँ, फल कभी कभार ले लेते हैं। तो अभी आप फिलहाल क्या करिए, 3-4 दिन के लिए, हफ्ते के लिए इनके पास एक रूटीन है, उसको फॉलो करिए। उसमें खाने और पीने, पानी पीने का टाइम जो लिखा है, बस खाना खाना है और पानी पीना है, उसके अलावा कुछ नहीं करना। और उसके अलावा ठीक है। वॉक एंड रेस्ट है, 5 मिनट चलना है, 5 मिनट लेटना है। हर 1 घंटे में 5 मिनट चलो, 5 मिनट लेट जाओ। आपका हिचकी कल शाम तक ठीक हो जाएगा या उससे पहले ठीक हो जाएगा। ठीक है? ठीक सर। इनके पास जो है वो रूटीन वो ले लीजिए। ठीक सर, और अगर थैंक और जल्दी ठीक होना है तो आप एक काम करो ना, अभी आप पानी बंद कर दो। कल शाम, कल परसों सुबह तक पानी मत लो। पानी, दूध, चाय कुछ भी मत लो। और बस यही करो। और कल देखो, कल दोपहर तक या शाम तक ठीक हो जाओगे। अभी पानी बंद कर दो। उसके बाद 1 हफ्ता तक इनसे प्रोग्राम लेके वो फॉलो कर लीजिएगा। और वॉक एंड रेस्ट जरूर अभी से शुरू कर दो। 5 मिनट चलो, 5 मिनट लेटो। हो सकता है अभी रात को ही ठीक हो जाओ। ठीक सर। अभी लगातार ना 1-1.5 घंटा कर लो। 5 मिनट चल के 5 मिनट बिस्तर में लेट जाओ, फिर 5 मिनट चलो, 5 मिनट लेट जाओ। और उसके बाद जो प्रोग्राम इनसे मिलेगा उसको हफ्ता, 10 दिन, 15 दिन करो। आपका एसिडिटी ठीक हो जाएगा। और कोशिश करो वो लाइफ लॉन्ग करते रहो। हाँ, ठीक है? वो सिंपल सा काम है, उसमें कोई मेहनत नहीं करना होता। और कोई, एक बीपी की प्रॉब्लम भी हो जाती है कभी कभार मुझे। सब कुछ ठीक हो जाएगा। कितनी उम्र है आपकी? उम्र होगी 31-32। जब आप ठीक हो जाओगे ना, तो ठीक उसके बाद 1 हफ्ते तक चेक कर लेना अच्छे से, फिर उसके बाद फीस भेज देना। ठीक सर। ओके, इनको भी बोल लो फीस भेजने को। ठीक सर। ओके ओके, इसी नंबर पर व्हाट्सएप, पेटीएम सब इसी नंबर पर है। ठीक सर। ठीक। ओके ओके।